भाई मोहम्मद अब्दुल वहाब साहब इन्होंने कई मरतबा हमें बताया लाहौर में रहते थे कोई नौकरी थी या कुछ था एक आदमी ने इनको कह दिया कि दिल्ली में निजामुद्दीन में एक मौलाना इलियास है वो लोगों को नमाज सिखाते हैं भाई अब्दुल वहाब कहते मैंने उससे पूछा वो नमाज सिखाने के कितने पैसे लेते उसने कहा पैसे नहीं लेते अच्छा ये चले गए निजामदी वहां मौलाना इलिया से मुलाकात हो गई ये सन चवालीस की बात है उन्नीस सौ चवालीस और वहां जाके उनके बयान सुने और उसी वक्त तबलीग में लग गए उस वक्त से लेकर आज तक कितने साल हो गए उन्नीस सौ चौवालीस को सत्तर और चौहत्तर चौहत्तर साल हो गए जितना इनको स्वाब मिलेगा सारी जिंदगी खपा दी सारी जिंदगी खपा दी सत्तर चार चौहत्तर साल रात दिन रात दिन लगे हुए लगे हुए लगे हुए जितना इनको सवाब मिलेगा जिसने इनको तबलीग के रास्ते पे डाला था ये कह दिया था उसके लगे दो मिनट इसकी सारी जिंदगी के बराबर उसको सवाब मिल रहा फिर उनके जरिए और उनके जरिए और कितने तबलीग में लग गए सारे मुल्क में उसको दो मिनट में का स्व उसका दाही के बराबर किसी का अजर स्व हो ही नहीं सकता हमारी गुजारिश है हम थोड़ी सी मेहनत करके कुर्बानी करके लोगों को नबी सलाम के काम वाला बना दें उम्मती समझ के जिए जिम्मेदारी का एहसास दिला दें मैं पूरी उम्मत का जिम्मेदार हूँ मैं उखरीजाज हूँ सारी दुनिया की तरफ भेजा गया हूँ मैं उम्मती हूँ अखवाम आलम की तरफ मबूस हूँ सारी दुनिया मेरी मेहनत का मैदान है हम पांच मिनट लगा के किसी को समझा बुझा के अल्लाह के रस्ते में निकाल दे वो सारी जिंदगी चलता रहेगा हमें पांच मिनट के अंदर वो उसकी सारी जिंदगी और उसके जरिए आगे जितना काम चलेगा क्या मत तक उसका अजर मिलेगा दावत के जरिए लोगों को दीन की दावत देने के जरिए जितनी कमाई हो सकती है उतनी कमाई की कोई और शक्ल नहीं है कोई शक्ल नहीं है मिनटों में सदियों की कमाई मिनटों में सदियों की कमाई मिनटों में सदियों की कमाई मैं भी नियत करता हूँ बकाया जिंदगी सारे आलम की हिदायत के लिए मेहनत करूंगा आप भी नियत कर लो जितनी बड़ी नियत होगी उसूल समझ लें उसूल अल्लाह की मदद भी उतनी होती है हाँ इन तो खतरे महू न आदमी की मदद उसकी नीयत के बकदर होती है मैं मिसाल से समझा देता एक आदमी का कोई बंदा दरवाजा खटखटाए घर वाला बाहर आया इसने कहा मैं प्यासा हूँ मुझे पानी पिला घर वाला अंदर जाएगा जाग के अंदर दो तीन गिलास पानी डालेगा और एक गिलास हाथ ले आएगा इसको डाल के पिला दी। ये बात खत्म हो गई थोड़ी देर के बाद दूसरा आदमी आया दरवाजा खटखटाया कि ये हम बीस आदमी हैं, हम हमारा काफिला जा रहा था हम सारे प्यासे हैं, हमें पानी पिला दो अब घर वाला अंदर जाएगा बाल्टी में पानी डालेगा पांच छे गिलास लेगा क्योंकि बीस आदमियों को पिलाना है पहले आदमी ने पानी मांगा उसकी अकेले की नहीं है। दूसरे आदमी ने भी कहा बात एक है, पानी पिला दो हम सब प्यासे हैं, तो अब वो बाल्टी में लेके आया क्यों? इसकी नीयत सिर्फ अपने पीने की नहीं थी इसकी नीयत बीस आदमियों को पिलाने की थी अब वो बाल्टी पे जिसकी नीयत अपनी हिदायत की उसको उस हिसाब से मिलेगा जिसकी नीयत सारी दुनिया को अल्लाह के रस्ते पे निकालना अमाल पे डालना ईमान वाला बनाना अमल वाला बनाना इसके लिए कोशिश शुरू करेगा इसकी मदद भी उसी हिसाब से होगी और सुन लो जो हज को जाए कराची जाके मर जाए हज पे पहुंचा ही नहीं हाजियों में लिखा जाएगा जो इलम सीखने के लिए जाए एक किलोमीटर जाके मर जाए वो उलवा में क्या मत में उठेगा मैं और आप सारी दुनिया की हिदायत की नीयत करके मेहनत शुरू करें जितनी गये, हो गए हो गए अजर सबाब सारी दुनिया की हिदायत की मेहनत का मिलेगा अजर तो नीयत पे होता है एक आदमी नमाज पढ़ने के लिए बाद जमात नमाज पढ़ने के लिए निकला मस्जिद में आकर पता लगा के जमात तो हो गई आगे आप बताओ कितना सवाब मिलेगा बोलो जमात तो इसको मिली नहीं इसकी नीयत जमात नमाज अदा करने जा रहा जमात हो गई इसको भी बात नमाज अदा करने का सवाब मिलेगा और उन नमाजियों के सवाब में कमी नहीं होगी इसको अल्लाह अपने खजाने से जमात नमाज अदा करने का सवाल जो सारी दुनिया की हिदायत की नीयत करके कदम उठा के चलना शुरू कर दे जहां जहां पहुंच गया पहुंच गया जहां नहीं पहुंचा उनकी भी हिदायत की नीयत की वजह से उनके बराबर सवाब मिलेगा सारे नीयत का लो हम सारी जिंदगी पूरी दुनिया में हिदायत की मेहनत करेंगे उनको हिदायत की मेहनत पे डालेंगे